हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। सो गाइस, विशाल व्लॉग्स में आप सबका स्वागत है। और गाइस, आप सब कैसे हो मुझे कमेंट करके बताइए। और गाइस, आज के व्लॉग में आप सबका स्वागत है। और अभी घड़ी में बज रहे हैं 8:30 और अभी मैं कम्प्लीटली रेडी हो गया हूँ आज तो कॉलेज जाने, क्योंकि आज से रेगुलर कॉलेज स्टार्ट हो गई है। और वैसे प्रैक्टिकल की बात कर रहा हूँ, और हमारा प्रैक्टिकल तो वैसे जो ट्यूसडे को होता है वही होता है। तो आज तो मुझे देखता है कि आज क्या प्लान होता है। लेकिन उससे पहले आज भी बहुत ज़्यादा ठंडी है। और पूरा शरीर है ना सुकड़ सा गया है ऐसा लग रहा है गाइस, क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। और अभी तो 3 दिन तक बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ने वाली है, तो वो तो आगे देखेंगे। और आपको इस व्लॉग में बने रहिए, मैं आपको व्लॉग में आगे मिलता हूँ गाइस। I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. बस आज के व्लॉग में इतना ही, मिलता हूँ कल आपको और एक व्लॉग में। जब तक के लिए चैनल पर लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वाचिंग गाइस। मिलता हूँ आपको और एक व्लॉग में, तब तक के लिए बाय गाइस। Coming back inside my body for a second. There is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow so I can ride it.